हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे आँवले का चूंदा, जो हमारे सेहत के लिए तो फ़ायदेमंद है ही, साथ-साथ बालों के लिए भी बहुत फ़ायदे। तो इसके लिए सबसे पहले हम पानी को गरम करेंगे और उसमें सारे आँवले को धो कर के डाल देंगे। थोड़ा देर इसे उबलने देंगे। थोड़ा ही देर उबालेंगे, ज़्यादा नहीं उबालेंगे, क्योंकि ज़्यादा उबालने से ये तो सारे बिखर जाते हैं, टूट जाते हैं। इसलिए 5 मिनट जब उबाल आने लगे तो 5 मिनट तक उबालेंगे और चाकू की सहायता से इसे देख लेंगे। थोड़े कड़े ही होने चाहिए, ज़्यादा मुलायम नहीं करना है। अब हम गैस गैस को बंद कर देते हैं। अब सारे आंवले को पानी से हम बाहर निकाल लेते हैं। इसे खाने से हमारे सेहत में बहुत फ़ायदा होता है। अगर मान लीजिए कि ज़्यादा खांसी-वासी है, उसको भी फ़ायदा होता है। तो चलिए, अब ये हमारे आंवले ठंडे हो गए हैं। अब इसे ग्रेटर की सहायता से कद्दूकस कर लेते हैं। ये देखिए, सारे आंवले को मैंने कद्दूकस कर लिया। अब गैस पे रखेंगे कढ़ाई और सबसे पहले हम ग्रेट किए हुए आंवले को डालेंगे। अब 1 किलो हमारा आंवला है, तो इसके लिए गुड़ भी 1 किलो लेंगे हम और गुड़ को सारे गुड़ को तोड़ के रख लेंगे और आंवले को डालने के बाद गुड़ को भी इसमें डाल देंगे। डाल के इसे अच्छी तरह चला देंगे, सारे को मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद आँच तो हम मीडियम ही रखेंगे, क्योंकि ये हमारा आंवला जो है ये पानी छोड़ता है। जब गुड़ पिघलेंगे तो आंवले भी पानी छोड़ेंगे और गुड़ दोनों इसी पानी में हमारे आंवले धीरे-धीरे पकते रहेंगे। बीच-बीच में इसे हम अपना चलाते रहेंगे। ये धीरे-धीरे पकते-पकते अपने खुद ही गाढ़े होने लगते हैं। देखिए, ऐसे चलाते रहेंगे। अब इसमें डालेंगे 1.5-2 इंच के बराबर अदरक का टुकड़ा, जो मैंने कद्दूकस करके रखा था, और उसे घस के डाल दिया। ये काली नमक डाले 1 चम्मच। अब ये काली मिर्च का पाउडर 1 चम्मच और इलायची पाउडर 1 चम्मच। अब इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। 2 मिनट इसे भी पकने देंगे। देखिए, ये धीरे-धीरे खुद ही गाढ़े होने लगते हैं। देखिए, जब हमारा आंवला ऐसा हो जाए, फिर इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी तो हमारे फ़ायदे के लिए अच्छा है ही, और हमारा जो ये आंवले का छुंदा है, इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। देखिए, ये गाढ़ा हो गया है। अब ये तैयार हो गया है। अब इसमें 2 नींबू काट के और उसके रस निचोड़ कर रखेंगे और उसे छन्नी की सहायता से छान कर डाल देंगे और डालकर इसे भी अच्छी तरह से मिला देंगे। ये लीजिए, तैयार है हमारे आंवले का चूंदा, जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। इसे ड्राई फ्रूट से सजा सकते हैं और इसे सर्व कीजिए। थैंक यू।